हाय दोस्तों, आपका स्वागत है टीचर बिहार पॉलिटेक्निक में। आज हम ऑब्जेक्टिव आपका स्टार्ट कर रहे हैं। जो आपका बता रहे थे कि ऑब्जेक्टिव लेके आएंगे सेशन, आज हम फर्स्ट यूनिट का ऑब्जेक्टिव सेशन आपका लेके आए हैं। इसमें लगभग 54 क्वेश्चन है आपके पास, जो हम आपको एक से दो वीडियो या 3 वीडियो नहीं, एक वीडियो में 10 अपलोड करेंगे, वैसे ही 5 वीडियो इसका बना देंगे। ठीक, चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। कैसे आप लोग सब कुछ ठीक ही होंगे। और जब सेशन जरा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस चीज़ का फ़ायदा उठा सके।